सुनो, तुम भी गिलास में हल्दी डालकर वीडियो बनाओ। अरे सबकी वीडियो मिलियन में जा रही है। अरे पागल, मुझे सब पता है, पर अपने यहाँ कोई कांच का गिलास ही नहीं है। हाँ यार, मुझे तो याद ही नहीं था कि अपने पास कांच का गिलास ही नहीं है। लेकिन तुम रुको, मैं एक जुगाड़ करती हूँ। ये लो, तुम पतीले में बनाओ।